एक वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट कितने इंपॉर्टेंट है चेक करो। तो आज मैं आपको साउंड इफेक्ट के लिए बहुत ही मजेदार वेबसाइट्स के बारे में बताने वाला हूँ, जिसमें आप अलग अलग साउंड्स यूज कर सकते हो। बहुत ही मस्त वेबसाइट्स है, तो वीडियो को मिस मत करना। तो आपको स्क्रीन पर एक वेबसाइट्स का नाम दिख रहा होगा, उस वेबसाइट्स पे जाने के बाद आपको ये सारे साउंड देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर कुछ करना नहीं है, आपको सिर्फ बटन को प्रेस करना है, आप साउंड सुन सकते हो। इसमें आपको सारे साउंड्स मिलेंगे जो बाकी के सारे यूट्यूबर्स यूज करते हैं। तो जाओ ये सारे साउंड्स आज यूज करना, उससे पहले फॉलो कर लो।